व्यू बहुत अच्छा आता है आगे से, आप देख सकते हो। व्यू भाई लाजवाब है। अगर आप देखोगे तो आपका दिल आ जाएगा, आपका इच्छा ऐसी होगी कि आपको यहीं रहना है, आपको कहीं जाना नहीं है। आप सारी जो दर्द दुख पीड़ा जिसको बोलते हैं वो सारा आप भूल जाओगे भाई। कुदरत का नज़ारा ही कुछ ऐसा होता है कि भाई आप जितना भी देखोगे ना, आपका कभी मन नहीं भरता। आप चाहे देखते रहो देखते रहो देखते रहो, आपका मन और माइंड दोनों कुदरत के नज़ारे पे रहते हैं।